वेलकम टू सा चेयर। ये चेयर का नाम है ब्लैक बूटी डीलक्स। सीट में इसके काफी अच्छा फॉर्म है, बैक भी इसका काफी अच्छा फॉर्म है। हैंडल इसके इम्पोर्टेड मॉडल है, हैंडल पे भी इसके कुशन है। बेस इसका जो है ये क्रोम बेस है। अभी मैं उस पर बैठ के दिखाता हूँ। अप डाउन का ये फीचर है, ये अप ये डाउन। ये बैक साइड जाने के लिए इस तरीके से ये बैक जाता है। ये देखिए लॉक करेंगे बैक रुक जाएगा। ये भी चेयर काफी सस्ती है हमारे इधर, और भी तरीके की हमारे इधर आपको चेयर मिल जाएगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग सा चेयर।